एलन ग्रोह क्या ही है ना उससे हमने सवाल किया भी खालसा राज कब आएगा खालसा राज के बारे में पता किया कमाल की बात यह है कि वो तथ्यों के आधार पर बात बोलता है ऐसे बात हवा में बात नहीं करता ग्रोक ग्रोक की बड़ी खासियत है और आजकल तो पूछने के लिए बहुत कुछ है बहुत कुछ है जो ग्रोक से आप पूछ सकते हो खास करके जो टम्पोज है ना टम्पो से अपना भविष्य पूछ लो ग्रोक से तुम्हारा भविष्य अंत में है ये चिंटू मिंटू टाइप टम्पोज है जो टम्पूज का नहीं ठीक है इनको इनका अंधकारमय है तुम्हारा भविष्य है इतने ज्यादा अंधकारय है जिसकी कोई लिमिट नहीं है कोई भी लिमिट नहीं है अभी तो तुमने सिर्फ नागालैंड का देखा था नागालैंड अलग देश मांग रहा है एक और खड़ा हो गया हम तो ईसाई देश बनाएंगे अपना और एक खड़ा हो गया दूसरी तरफ जो ट्रंप का चल रहा है टैरिफ वार चल रहा है एक तरीके का ना तीसरा विश्व युद्ध जिसको बोलते ना ये टैरिफ युद्ध चला हुआ है और ट्रंप का निशाना था चीन क्योंकि चीन ही उसको टक्कर दे सकता है चीन टक्कर दे सकता है इसलिए वो चीन के ऊपर यह कहता है चीन को बर्बाद कर देगा चीन तो चार कदम आगे निकले अमेरिका से चार कदम आगे निकले अमेरिका से अमेरिका डूब जाएगा कैसे डूब जाएगा ये भी तेरा ध्यान से सुन लेना दस ट्रिलियन एक दो नहीं दस ट्रिलियन डॉलर डूब चुके हैं दुनिया की शेयर मार्केटिंग में दस ट्रिलियन डॉलर सबसे ज्यादा वो जो एक ट्रिलियन डॉलर की वो करना चाहता था, था ना बराबरी करना चाहता था, था ट्रंप ट्रंप सोच रहा था तू पता नहीं कैसे कैसे पैसे ले लेगा लेकिन वो की जो जनता है ना अमेरिका की वो पढ़ी लिखी है वो सड़कों के ऊपर आ गई ट्रंप के मस्क के खिलाफ बोला गो बैक ट्रम्प गो बैक मस्क ये बर्बाद करके छोड़ेंगे बर्बाद करके जनता समझ गई ये तो उल्दुल फैसले ले रहे हैं इनका तो जैसा मित्र था वैसे ये निकल रहे हैं ये तो ऐसे तो बर्बाद कर देंगे छह लाख लोग सड़कों पर जब आते हैं ना कोई छोटा मोटा नहीं और वहां रोक नहीं सकते आप किसी को वो आंदोलन करने से नहीं रोक सकते वैसे एक उसका एक मित्र है उसके पास पुलिस है वो रोक देती है आंदोलन करने से किसानों को भी रोक देती है युवाओं को भी रोक देती है उस पुलिस को भेजना चाहिए अमेरिका के अंदर कि जाओ वहां पर जाकर उस आंदोलन को रोक दो तो जो हो रहा ट्रम्प और मस्क के खिलाफ वो आंदोलन थोड़ा सा और बड़ा रूप ले ना तो मस्क और ट्रम्प को इस्तीफा देना पड़ेगा इस्तीफा देना पड़ेगा वहां की जनता है वो बोला चुना हमने है ना तो इसलिए नहीं चुना था कि तू जरूर फैसले लेता रहेगा तू जिस चाइना को बर्बाद करना चाहता हो चाइना तो चार कदम आगे निकलिया उसने डी वन का ऐसा किया फैसला ले दिया सौदाई समझ में नहीं आया किसी को यह तो अभी तो ना, यह है ना यहीं पे रुक जाएगा वार यह वार यहीं पे नहीं रुकेगा लंबा चलेगा इसमें सबसे ज्यादा नुकसान अपने वालों को होगा इंडिया वालों को अमेरिका को भी नुकसान होगा यह रहा नहीं नुकसान होगा जो दुनिया का दरोगा बनाया हुआ दुनिया का सरपंच बना हुआ है शायद दुनिया का नया सरपंच चाइना बनकर खड़ा हो जाएगा और चाइना से तो वैसे ही छत्तीस का आंकड़ा है क्योंकि चाइना के विदेश मंत्री साहब बोल रहे अरुणाचल प्रदेश हमारा है हम चाहेंगे तो उसका नाम बदल लेंगे कुछ भी कर लेंगे लेकिन लाल आंखें पता नहीं कहाँ गायब होगी लाल आंखों को ढूंढ कर ले आओ एक छप्पन इंची था हमारे पास उसको ढूंढ के लेके आओ वो जवाब दे सकता है ट्रम्प को तू तड़ाक में चीन वालों को ऐसी आंखें दिखाएगा ड्रैगन का बिल्ली बना देगा ड्रैगन को बिल्ली बना सकता है तो ज़रा सा टाइम लगेगा उसको सबसे पहले तो आते हैं जो ग्रोक से पूछा गया था कि खालसा राज कब आएगा उसका जवाब जो उसने दिया है ना वो जवाब आपको बताते हैं थोड़ा ध्यान से सुनना है ऐसे नहीं वो तथ्यों के आधार पर जवाब देता है कहीं सोच रहे हो कोई हवा में जवाब देता हवा में कभी जवाब नहीं देता ग्रोक और उसके तथ्य बड़े पसंद आते हैं हमारे को तो भाई ग्रोक का जवाब था भाई खालसा राज कब आएगा यह सवाल सिख इतिहास और आध्यात्मिकता से जुड़ा हुआ है खालसा राज का मतलब आमतौर पर एक ऐसे शासन या समाज से लिया जाता है जो खालसा के सिद्धांतों न्याय समानता और धर्म पर आधारित हो गुरु गोविंद सिंह जी ने सोलह में खालसा पंथ की स्थापना की थी और इसके साथ ही उन्होंने एक ऐसी दुनिया की कल्पना की थी जहां ये मूल्य हावी हों मतलब के कौन कौन से मूल्य न्याय समानता और धर्म ये मूल्य जहां पर हावी होंगे जब सभी के अंदर यह हो जाएगा ना कि मैं भी खालसा हूँ जो खालसा के जो गुरु ग्रंथ साहिब के हिसाब से खालसा पद्धतियों पर चलेगा वो खालसा राज अपने आप अग्रसर होता चला जाएगा लेकिन इसका कोई निश्चित समय या तारीख नहीं बताई जा सकती कि यह कब आएगा कुछ सिख विद्वानों और भक्तों के लिए खालसा राज एक आध्यात्मिक अवस्था है जो तब आएगी जब लोग इन सिद्धांतों को अपने जीवन में पूरी तरह अपनाएंगे दूसरों के लिए ये एक ऐतिहासिक या भविष्यवादी संदर्भ हो सकता है जैसे कि अठारहवीं सदी में सिख मिसलों के शासन को कभी कभी खालसा राज का प्रतीक माना जाता है किसको समझ रहे हो आप महाराजा रणजीत सिंह के राज को जो महाराजा रणजीत सिंह का राज था ना बोला वो तो एक छोटी सी झलक झलक थी खालसा राज की झलक है जो दशमेश पिता गुरु गोविंद सिंह महाराज ने जो स्थापना की थी ना उसकी एक छोटी सी झलक आई थी महाराजा रणजीत सिंह के समय पर और बोला इसके पूरा खालसा राज बोला खालसा राज ये नहीं कि भाई कोई अकेला सिर्फ सिखों का राज होगा बोला सिर्फ सिखों का राज नहीं है खालसा राज तब आएगा जब पूरी दुनिया खालसा के सिद्धांतों पर चलेगी तब वो होगा असली खालसा राज पूरी दुनिया पर जिसकी हम बात कर रहे थे जिसको जो कि चिंटू मिंटू की समझ में नहीं आता इनकी समझ में नहीं आता इनकी समझ में सिर्फ जाता है लिंडू राष्ट्र लिंडू राष्ट्र बस शुरू कर देते हैं और चिंता का राष्ट्र की लगी पड़ी है हमारे पास अंदर विदेशी मुद्रा इकसठ बिलियन डॉलर कर्जा कितना है सात बिलियन डॉलर फिर क्या बचा क्या हमारे पास बचा क्या हमारे पास जो लंका नोटबंदी के टाइम पर लगी थी ना उससे बड़ी लंका लगने वाली है उससे बड़ी लंका लगने वाली है अभी तो ये दो दो चार चार रुपए पेट्रोल डीजल पर बढ़ रहे हैं पचास रुपए सिलेंडर पर बढ़ रहे हैं अभी तो देखना कहा क्या क्या बढ़ेगा लेकिन चिंटू है चिंटू बोलते चाहे पांच हजार रुपए लीटर तेल हो जाए चाहे एलपी जी का सिलेंडर पचास हजार का हो जाए लेकिन आएगा तो इनका पोपो ही और वो पोपो ऐसा ब्रांड बजायेगा पोपो तो खुद जोड़ा उठा के जाएगा जोड़ा उठा के जाएगा ये ट्रम की जो रणनीति चल रही है ना इसने तुम्हारे पोपो का मोटा मोटा जोड़ा उठवा दिया मोटा मोटा जोड़ा उठवा दिया है थोड़ा बहुत कुछ बचा हुआ है ना वो अब उठ जाएगा तसली बख्श उठ जाएगा राजनीतिक करियर खत्म हो गया है तुम्हारे पोपो का राजनीतिक करियर खत्म हो गया बिल्कुल फिनिश इससे आगे तो सोचना भी मत इसकी कोई राजनीति बची होगी दूसरी तरफ वो बोल रहे रो को बैन करो और हमारे हवाले करो और एक नकली जीरो जीरो सेवन है बोला उसको हमारे हवाले करो हमें वो चाहिए जीरो जीरो सेवन अब उस पर अटके बैठ गया ट्रंप ट्रम्प अपनी चला रहा है मान नहीं रहा है मान नहीं रहा है जनता सड़कों के ऊपर आई हुई है इन जनता मनवा लेगी वहां की पढ़ी लिखी जनता है जाइलो वाली जनता नहीं है अगर लगा ले देश का किसान आंदोलन कर रहा हो अमेरिका के किसानों ने आंदोलन किया था ना दूसरे दिन सरकार को झुका दिया था दूसरे दिन लेकिन वहां पर सभी किसान बनकर लड़े थे यहाँ पर किसानों को आतंकवादी आतंकवादी और खालिस्तानी बोलना शुरू कर दिया था यही देखिए ये भान मंडी और उसके दलाल बस लग गए चाटुकारिता के अंदर लेकिन ये चाटुकारिता वहां नहीं चलती वहां की मीडिया ना बिल्कुल सर दिखा रही है देखो आंदोलन चल रहा है और ट्रंप को दिखाया जाता बकायदा हर रोज ट्रंप को दिखाया जाता देख ऐसे जनता भड़की हुई है अब इसको किस तरीके से शांत करेगा ट्रंप बोल रहा है पैंतीस देश हमारे पास आए हम बातचीत करेंगे अब वो ये टैरिफ टैरिफ हटाएगा हटाएगा वो देख लेना लेकिन सिर्फ हटाएगा उनके जो उसको टक्कर दे रहा है उसने देखा तू टैरिफ चीन पर लगाएगा कोई फायदा नहीं चीन उसके भरोसे थोड़ी है अमेरिका के भरोसे थोड़ी है चीन चीन तो खुद अपने लड़ाकू विमान बनाता है उसके टैरिफ का असर सिर्फ उन पर पड़ेगा जो अमेरिका के भरोसे रहते हैं जैसे कि इंडिया अब इंडिया चाइना की तरफ जा नहीं सकता रशिया की तरफ जा नहीं सकता पहले ही पंगा लेके बैठ गया पहले ही पंगा लेके बैठ गया और वो अमेरिका ने करवाया वो पंगा अमेरिका तो अभी भी चाहता कि चीन से इनका पंगा होता रहे क्योंकि हथियार बेचता था पूरी दुनिया में ट्रंप लेकिन अब वही हथियार सरप्लस बना रहा चाइना चाइना के पास टेक्नोलॉजी है वो गोबर मूत्र पर विश्वास नहीं करते वो टेक्नोलॉजी पर विश्वास करते हैं हमारे वाले चमत्कारों पर विश्वास करते हैं वो आविष्कारों पर विश्वास करते हैं आविष्कार और चमत्कार में ना दिन रात का फर्क होता है ये चमत्कार के भरोसे बैठे हुए हैं यहाँ मूर्ति मिल गई यहाँ विष्णु मिल गया यहाँ शिवलिंग मिल गया यहाँ वैष्णव मिल गया यहाँ ये मिल गया कमाल हो रखा है और वो हवा में उड़ने वाली टैक्सियां बना रहे हैं चाइना वाले खुद हमारे मंत्री साहब बोल रहे हैं अश्विनी वैष्णव साहब है कि हमारे यहाँ टेक्नोलॉजी नहीं है लोग चमत्कारों में विश्वास रखते हैं बड़े कमाल की बात है ये खुद बोलने लगे आप लोगों की क्या राय इसके बारे में अपनी राय राय रखना का इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत श्री अकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों ऑफिशियल दीपक फौजी यूट्यूब चैनल बात आकर सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आंखो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह